तो देखो ईस्ट कोस्ट रेलवे भुवनेश्वर तरफ एपेंडिक्स 1599 पोस्ट बाहरी जहाँकि आम ओडिशा पिला खुशी खबर जदि आपण मैंने भी इंडियन रेलवे रे एपेंडिक्स करिया को चाहते पुणी ओडिशा भितर ताले आपण मानक खुशी खबर आज के वीडियो में आपको जनइबी केमिति कोन अप्लाई करेंगे आर शॉर्ट वीडियो में किसी इनफॉरमेशन आपण आगु प्रोवाइड कर देती जदि अधिक इनफॉरमेशन जानिया को चाहते ताले आपण माने यार ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड करि परिबे जहाँकि मु आपनकर आम टेलीग्राम चैनल रे जो अप्लाई लिंक टा रही सेटा भी मजे सेठी दे देछि ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जो रहउछि सेटा मु आपन सेठी ही दे देछि ऑफिशियल नोटिफिकेशन भलो से चेक कर साला परे आसी के अप्लाई करि परिबे नो प्रॉब्लम सांगवन चलंतु किंतु आज के वीडियो मु जणेबे आपण मानन किंपरि कोन अप्लाई करिवे सर्वप्रथम वेबसाइट को पळि आसीबे जार लिंक मु आपण मानन हम टेलीग्राम चैनल रे ही पकई देछि सेटु आपण चाइले आसी परिबे क्लिक करिकि देन आपण मान तळको स्क्रॉल ऑन करिकि आपण आसीबे तळको स्क्रॉल ऑन करके आसिला पर देखंतु एठी आपण मन केमिति कोन रजिस्ट्रेशन करिवे से बाबत को इंस्ट्रक्शन सब दे जे आपण चाइले पढि परिबे देन आपण तळको स्क्रॉल ऑन करके आसीबे देन क्लिक हियर टू प्रोसीड फ्यूचर देन तारि ऊपर क्लिक करिवे देन वर्तमान समय रे आपण मानक सामने किछि इंटरफेस पळि आसीबो देन तळको स्क्रॉल ऑन करके आपण माने आसीबे एप्लिकेशन फॉर्म को फिल करिया को पड़िबो सर्वप्रथम आपण मानकर कैंडिडेट रो नेम जगह निजर नेम टाइप करिवे अकॉर्डिंग टू योर मैट्रिक सर्टिफिकेट जेमिति मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट अछि सेमिति आपण टाइप करिया को पड़िबो देन एटी आपण बापा को नेम जाबि रोछि बापा को नेम एटी टाइप करि देबे देन एटी आपनकर मदर्स नेम कोन रोछि मदर को नेम एटी आपण टाइप करिया को पड़िबो मम को नेम टाइप कर साला पर एटी आपण निजर डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्शन करिवे जाबि आपनकर डेट ऑफ बर्थ रोछि एटी आपण निजर मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट अकॉर्डिंग निजर डेट ऑफ बर्थ को आपण माने सिलेक्शन करिवे सांग माने देन एटी आपण मानकर केते वर्ष केते मास केते दिन हैला अकॉर्डिंग टू आपनकर पळि आसीबो देन आपनकर कम्युनिटी जगह रे कम्युनिटी को सिलेक्शन करिवे आपण माने यूआर ओबीसी एससी एसटी जा भी आपण माने कि कैटेगरी रहउची देन आपण सेटा को सिलेक्शन करिवे देन एठी आपण पचारछि कि आर यू डिफरेंटली एबल जदी आपण माने हैंडीकैप वगैरह अछन तले आपण माने यस करिवे देन आपण को दवा को पड़िबो कि आपण माने 40% किबा ताठू अधिक अछंती जदी यस करिवे देन आपण डिसेबिलिटी टाइप एठी आपण सिलेक्शन करिया को पड़िबो जदी आपण माने नाहंत तो सिंपली नो ऑप्शन ऊपर आपण माने क्लिक कर देबे देन देखंतु एठी आपण को जेंडर पचारछि तो निजर जेंडर एठी सिलेक्शन कर दियंतु एठी रिलीजन पचारछि रिलीजन सिलेक्शन कर देबे देन एठी आपण को आधार कार्ड नंबर पचारछि तो एठी निजर आधार कार्ड नंबर टिको एठी आपण को मेंशन करिया को पड़िबो देन आपण माने तळको स्क्रॉल ऑन करके पळे आसंतु तळको स्क्रॉल ऑन करके आसिला पर एठी पचारछि जदी आपण माने एक्स सर्विस मैन अछन ताले आपण माने यस करिवे देन आपण माने केबे जॉइन करथिला और केबे आपण माने डिस्चार्ज करथिले से विषय आपण प्रोवाइड करिया को पड़ी यदि नाही तो सिंपली नो ऑप्शन ऊपर क्लिक कर देबे जदि आपण माने वार्ड अछंती आ ए सब कैटेगरी रो आपण माने बिलोंग करचंती ते भलो से चेक आउट करिके आपण निज अकॉर्डिंग चूज करनेबे जदि आपण माने ए सब कैटेगरी बिलोंग करू नाहंती तो सिंपली आपण माने नो ऑप्शन ऊपर नॉन ऑप्शन ऊपर क्लिक कर देबे सांग माने देन एटी सांग देखो तो निजर ईमेल आईडी जहाँ भी रोचे ईमेल आईडी आपको टाइप करिया को पड़िबो तापर कन्फर्म ईमेल आईडी जगह एठी जो ईमेल आईडी टाइप करछन से सेम ईमेल आईडी आपन टाइप करिया को पड़िबो देन आपन मनकर मोबाइल नंबर जहाँ भी रोचे एठी मोबाइल नंबर टाको प्रोवाइड करिवे देन आपन कन्फर्म मोबाइल नंबर जगह एठी कन्फर्म मोबाइल नंबर आपन टाइप करिया को पड़िबो देन तळको स्क्रॉल ऑन करके आसीबे सांग माने एठी आपन मनकु वर्तमान समय कम्युनिकेशन एड्रेस इन कैपिटल लेटर रे दवा को पड़िबो सब डिटेल्स मन रखंतो जहाँ भी आपन फिल करछन सब कैपिटल लेटर ही फिल अप करंतो देन एड्रेस लाइन 1 रे निजर एड्रेस लाइन 1 को टाइप कर देबे तापर सांग माने निजर एड्रेस लाइन 2 रे एड्रेस लाइन 2 को टाइप कर देबे तापर आपण मानकर सिटी विलेज जहाँ भी रोचे सिटी विलेज नाटी को एठी टाइप करिया को पड़िबो देन एठी आपण स्टेट पचारछि तो जहाँ भी आपण स्टेट रोचे हम ओडिसा बेला तो ओडिसा सिलेक्शन कर दबा देन एठी आपण मानकर को डिस्ट्रिक्ट रो आपण बिलोंग करछन निहाती कमेंट्स रे हमकु जणेबे जे को डिस्ट्रिक्ट रो आपण आप वीडियो देखुचंती डिस्ट्रिक्ट सिलेक्शन कर सारला परे देन एठी आपण को पोस्ट ऑफिस आपण को दवा को पड़िबो को पोस्ट ऑफिस अंडर रे आपण को पोस्ट ऑफिस कोन रोचे आधार कार्ड रे देखिया को मिलिबो सेठी टाइप कर देबे देन आपण को पिन कोड कोन रोचे पिन कोड एठी आपण टाइप करिया को पड़िबो पिन कोड टाइप कर सारला परे नियरेस्ट रेलवे स्टेशन आपण को कोड रोचे सेटा आपण टाइप करिया को पड़िबो देन देखंतु एठी आपण मानकु जदी आपण मानकर कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दीरे जाको सेम रोचे देन आपण मानकु एडी जो गुटे टिक माने ये देखा जाउची चेक बॉक्स तारि ऊपर क्लिक कर देबे देन एठी जो एड्रेस को फिल करछन तळे भी सही एड्रेस कॉपी हेके आपनकर पळे आसीबो जदी आपनकर क्षेत्र रे अलग अलग अछि जेमिति एटा को फिल अप कले सेमिति एटा को आपनकर परमानेंट एड्रेस टा को फिल अप करिया को पड़िबो देन आपण तळे को स्क्रॉल ऑन करके आसीबे एडी डिक्लेरेशन को टिक करिवे देन एटी आपको क्रिएट एंड पासपोर्ट जगह गोटे स्ट्रॉन्ग पासपोर्ट क्रिएट करेंगे जमीती देखो तो मु एग्जांपल जमीती क्रिएट करछि फास्ट गोटे बड़ कैरेक्टर रहिबो किछि स्मॉल कैरेक्टर रहिबो किछि स्पेशल कैरेक्टर रहिबो और किछि नंबरिंग रहिबो तो एही परि भाबरे एठी आपण माने कोन करिवे ना क्रिएट एंड पासपोर्ट जगह सेटा को सिलेक्शन करिवे ता सहित कंफर्म पासपोर्ट को भी से सेम पासपोर्ट जहाँ भी टाइप करछन एठी से टाइप करिवे देन जो कैप्चर देखा जाउछि से कैप्चर एठी आपण टाइप करिया पड़ियो देन आपण क्लिक टू कंटिन्यू ऑप्शन ऊपर क्लिक कर दे तापर किछि एबोर्ड इंटरफेस आपन सामने पळि आसीबो जदि आपण मानकर किछि डिटेल्स भूल अछि ताले आपण एडिट डाटा ऊपर क्लिक करिकि ताको एडिट मध्ये करि परिबे
जदि आप सब डाटा ठीक होता चेक बॉक्स रे टिक करी कंटिन्यू ऑप्शन ऊपर क्लिक करेंगे देन ओके ऑप्शन ऊपर क्लिक करंतु देन किछि एविड इंटरफेस पळि आसीबो आपनको रजिस्ट्रेशन नंबर एटी आपन शो कर देथिबो सेही एप्लीकेशन नंबर टिकु आपन नोट डाउन करके रखि नेबे देन जो कंटिन्यू लेखा जायछि टू लॉगिन देन तारि ऊपर क्लिक करी तापर किछि एविड इंटरफेस पळि आसीबो देन तळकु स्क्रॉल डाउन करके आसन तो एठी आपनको रजिस्ट्रेशन नंबर पचाछि तो एठी रजिस्ट्रेशन नंबर जाबि रोचे आपन टाइप करिवे जाको कोइतले आपन नोट डाउन करिया देन आपनको पासवर्ड जाबि आपन सेठी क्रिएट करथिले तो सेम पासवर्ड एठी टाइप करिया पड़िबो देन जो आपन कैप्चर सिक्योरिटी देखा जाय से कैप्चर सिक्योरिटी टाइप कर देबे देन जो लॉगिन ऑप्शन लिखाई देन तारि ऊपर क्लिक करिवे देन संगने किछि इंटरफेस पळि आसीबो तो एठी आपन माने क्लिक करके निजर पर्सनल डिटेल्स को एडिट करि परिबे एठी क्लिक करके देखि परिबे आ वर्तमान समय रे जदि दीटा जाक आपन ठीक ठाक होछि देन फिल एजुकेशन ऊपर क्लिक करंतु देन किछि इंटरफेस पळि आसीजिवो देन तळकु स्क्रॉल डाउन करके आपन माने आसी देन वर्तमान समय रे एठी आपन को सिलेक्ट ट्रेड जागा रे को ट्रेड रे आपन माने पकेया को चाहउछन्ती से ट्रेड कोडी आपन सिलेक्शन करिवे ए सब ट्रेड आपन को ऑफिशियल नोटिफिकेशन रे देखिया को मिलि जाइतिबो तो सेठी देखि के आपन माने ट्रेड को सिलेक्शन करि नेबे देन तापर एठी आपन मानन को 10th क्लास रो आ 12th आईटीआई जहां भी करछन से सब रो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स दवा को पड़िबो जेमिति कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपन मानन को 10th क्लास डिटेल्स सिलेक्शन करिवे को माने हाई स्कूल को सिलेक्शन करिवे को यूनिवर्सिटी सॉरी को स्टेट रे आपन माने पास आउट हेचन जेमिति कि हम ओडिसा को सिलेक्शन कर दबा को बोर्ड अंडर रे आपन माने पास आउट हेचन ताको आपन सिलेक्शन करिया को पड़िबो एठी देखंतो आपन मानकर बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन ओडिसा देन तारि ऊपर क्लिक करिवे देन को ईयर रे आपन माने पास आउट हेचन मैट्रिक सेडा को आपन दवा को पड़िबो को सब्जेक्ट रे आपन माने सेडा को सिलेक्शन कर देबे देन आपन मानकर एठी मार्क सिलेक्शन करिया को पड़िबो मार्क सीजीपीए और ग्रेड सीजीपीए अछि मार्क अछि और ग्रेड अछि त हमें मार्क को सिलेक्शन करबा केते मार्क आपन कोन रखिथिला सेटा आपन दवा को पड़िबो देन एठी आपन मैक्सिमम मार्क केतेला सेटा आपन मान को दवा को पड़िबो और केते कोन परसेंटेज आपन ऑटोमेटिकली पळि आसीबो तो एठी आपन मानकर सर्टिफिकेट को आपन को अपलोड करिया को पड़िबो चूज फाइल ऊपर क्लिक करी ताको अपलोड करि देबे देन आपण माने ऐड एजुकेशन डिटेल्स ऊपर क्लिक कर देबे और एठी जे आपण पीडीएफ अपलोड करिवे सेटा 100 रु 500 के भीतर थिया दरकार देन कर साला पर ऐड एजुकेशन डिटेल्स ऊपर क्लिक करी जेमिति ऐड कर दोजन देखो तळे आपण मानकर एठी आपनकर पळि आसीला 10th रो आपण डिटेल्स एठी व्यू करी कि निजर पीडीएफ को भी चेक आउट करि परिबे देन वर्तमान समय पुणी ऊपर को जिवे पुणी एठी आपण मानकर जदी 12th करिसंती किबा जदी 12th करछन 12th डिटेल्स देबे तो मो 12th नै मोर आईटीआई जे मो आईटीआई डिटेल्स सिलेक्शन कर देबी नेम ऑफ डिग्री जगह आईटीआई सिलेक्शन कर देबी को बोर्ड अंडर पास करछनी एटा को निजर अकॉर्डिंग सिलेक्शन कर देबी देन को यूनिवर्सिटी अंडर रे आपण माने पास करछन सेटा को आपण माने सिलेक्शन करिया को पड़िबो निजर बोर्ड अंडर रे आपण माने सिलेक्शन करिवे जदी आपण को नथियो ताले अदर ऑप्शन को भी सिलेक्शन आपण माने करि परिबे जदी यूनिवर्सिटी अंडर रे आपण को यूनिवर्सिटी किबा बोर्ड टी नाही देन आपण माने कोन करिवे ना अदर ऑप्शन को सिलेक्शन करी कि निजर बोर्ड नाइट को टाइप कर देबे देन एडी आपण को पासिंग आपण मानकर ईयर को ईयर पास आउट हेचंती देन को ईयर आपण माने पास हेचन सेटा को आपण ट्रेड रे सेटा को सिलेक्शन करिवे मार्क जगह रे आपण मार्क सीजीपीए जहाँ भी रोचे आपण सिलेक्शन करेंगे देन आपण केते कोन मार्क रखिथिले केते टोटल मार्क थिला केते कोन परसेंटेज ऑटोमेटिकली पळे आसीबो एडी सर्टिफिकेट को आपण माने कोन करिवे ना अपलोड करिवे 100 रु 500 के भीतर थिया दरकार देन ऐड एजुकेशन डिटेल्स ऊपर क्लिक कर देबे देन सही परि भाबरे आपण मानकर एडी आउट रो हे कि पळे आसी देन सबमिट ऑप्शन ऊपर आपण माने क्लिक करिवे देन किछि एबल इंटरफेस पळे आसीबो कोउठी आपण माने यूनिट प्रेफरेंस वर्तमान समय दवा को पड़िबो जेमिति कि गुटे यूनिट प्रेफरेंस आपनकर कंपलसरी रहउची तो एडी आपण माने सिलेक्शन करिवे जोठी भी आपण माने दवा को चाहउचंती फास्ट आपण माने सेडा को सिलेक्शन आपण माने करिया को पड़िबो जेमिति कि मोर जेबडा पाख हो मु सेटा सिलेक्शन कर देबी तापर एटा आपण माने देई परिबे न देले भी किछि असुविधा नै किंतु जदी देई देबे भलो न देले भी किछि कोनस प्रकार असुविधा नै किंतु गुटे कंपलसरी आपण को दवा को पड़िबो संग माने देन आपण माने सबमिट ऑप्शन ऊपर क्लिक करिवे सबमिट ऑप्शन ऊपर क्लिक कर साला परे वर्तमान समय रे आपण मानन को एडी आपण डॉक्यूमेंट सब अपलोड करिया को पड़िबो जेमिति कि फास्ट आपण मानन को एठी पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करिवे देन एटी आपनकर सिग्नेचर अपलोड करिवे देन आपनकर लेफ्ट थंब इंप्रेशन अपलोड करिया को पड़िबो सांग माने तो एई सब जिंस को टिके केमिति कोन अपलोड करिवे ता सहित देखंतु एज प्रूफ मागिछि तो एज प्रूफ रे निजर मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट को भी आपन माने अपलोड कर देबे कोनस प्रकार प्रॉब्लम नै साइज सब जानि रखंतु जेमिति कि पासपोर्ट साइज फोटो आपनकर लेटेस्ट कलर फोटो थिया दरकार आ आपनकर 20 केबी पासपोर्ट साइज जो फोटो करेंगे से मिनिमम 20 केबी मैक्सिमम 50 केबी और जेपीजी फॉर्मेट रे थिबा दरकार सांग माने ता सहित देखंतु सिग्नेचर और लेफ्ट थंब इंप्रेशन जे रहउची सेटा आपन मानकर 10 केबी रु आपन मानकर 40 केबी भीतर थिया दरकार और जेपीजी फॉर्मेट रे आपन मानकर थिबा दरकार सांग माने आउ जो आपनकर रिलेवेंट डॉक्यूमेंट सब रहउची सेटा आपन मानकर 100 केबी सेटा आपनकर 100 केबी रु
300 के भितर आपनकर थिबा दरकार। अधिक इन्फॉर्मेशन पई एटी आपन क्लिक आउट करिकि मध्य सेठी चेक आउट करि नेबे सांग माने। तो फाइल सब को अपलोड करिया पई क्लिक टू फाइल एटी आपन जो लेखा जाईची क्लिक टू फाइल जो रेखा होइছে तार ऊपर क्लिक करिवे देन आपन सब निज जहा भी डिटेल्स रहउछ सब अपलोड करिवे आ से सब डिटेल्स रो प्रीव्यू एटी आपन को शो करि दबो सांग माने। जेमिति कोइ देली समस्त डिटेल्स देन आपन अपलोड ऑप्शन जो लेखा है अपलोड ऑप्शन ऊपर क्लिक करिवे तापर सांग माने देखंतु कि इंटरफेस पळि आसी आपन समस्त डिटेल्स चेकआउट करिया को चेकआउट करके तळको स्क्रॉल करके आसीबे तो एटी आपन को क्लिक हियर टू पेमेंट ऑप्शन ऊपर आसो देन तार ऊपर क्लिक करिवे देन सांग माने कि इंटरफेस पळि आसीबो तो एठी आपन माने आई एग्री ऊपर क्लिक करिवे देन पे नाउ जो ऑप्शन लेखा है देन तार ऊपर आपन माने क्लिक करिया पड़े। जदि आपन माने को एसएसटी कैंडिडेट हे दियो तो तांको आपन माने पेमेंट ऑप्शन शो करिवोनी सेमन डायरेक्टली सबमिट हे जिवो किंतु जो मानकर पेमेंट करियो तांको एई बेले किछि प्रोसेस को फॉलो करिया को पड़िवो। तापर किछि इंटरफेस पळि आसीबो जोतिरे कि एठी आपन क्लिक हियर टू क्यूआर को जनरेट करिवे देन आपन माने को एप्लीकेशन फी 100 टंका देखौतुबो आपन को सेटा पेमेंट करिया को पड़िवो देन आपन मानकर पेमेंट सक्सेसफुल हे गेला परे एप्लीकेशन सक्सेसफुल याबरे सबमिट आपनकर हे जिवो। इन केस जदि आपन माने लॉग आउट हे होचोनी पेमेंट करिवा क्षेत्र रे देन आपन माननको किछि इंटरफेस पळि आसीबो देन आपन रजिस्ट्रेशन नंबर दिते थर टाइप करि देन आपनकर पासवर्ड को दिते थर टाइप करिवे कैप्चा टाइप करिके लॉगिन करिवे देन आपनकर एप्लीकेशन फॉर्म सेटि आपन डाउनलोड करि परिबे। तो एई परि प्रोसेस रे आपन माने ईस्ट कोस्ट रेलवे रो अप्रेंटिसशिप को ऑनलाइन ले अप्लाई करि परिबे। आशा करिवे वीडियोटी आपनको पसंद लागिते वीडियोटी भलो लागितिले सांगो शेयर कर जणातो हम चैनल नवा को चैनल सब्सक्राइब करन देखा नेक्स्ट पेज। धन्यवाद। जय हिंद जय भारत।